जो मैंने सुना है उसके हिसाब से तो एस्पाडा आपसे जितनी करनी चाहिए उससे 3 गुना ज्यादा पढ़ाई करवा रहा है लॉर्ड वैन। क्या? पर ऐसा क्यों? अब समझा, इसीलिए मैं दिन रात किताबों में घुसा हुआ मिलता हूँ। अगर आपको ज्यादा ट्रेनिंग करनी है तो बताइए ना, मैं जाकर उससे बात करूंगा। वो किताबी कीड़ा आप पर पढ़ाई का कुछ ज्यादा ही जोर दे रहा है। एक दिन आपको इस जगह की रक्षा करनी है, इसलिए मैं आपको पूरे राज्य का सबसे तगड़ा तलवारबाज बना दूंगा। ये सब तो मेरे पीछे ही पड़ गए।